नमस्कार, चैतालीस किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बीटरूट का पराठा, जिसके लिए हमें चाहिए गेहूं का आटा, बीटरूट की चटनी। बीटरूट की चटनी के लिए आप हमारे वीडियोस में जा सकते हैं। नमक, लाल मिर्ची पाउडर और तेल। एक बर्तन में गेहूं का आटा लेके उसमें नमक, मिर्च, बीटरूट की चटनी, डाल के उसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटे को अच्छे से गूंद लेंगे। आटे को हम ढक्कन लगा के 10 मिनट के लिए रख देंगे। दस मिनट के बाद में आटे के हम पेड़े बना लेंगे और उसे बेल लेंगे। तवे पे तेल लगा के पराठों को हम अच्छे से सेक लेंगे।
इसी तरह हम बाकी के पराठे भी बना लेंगे। बीटरूट के पराठे अब तैयार है। इसे आप धनिया की चटनी या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। हमें आशा है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सुझाव नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में लिखिए। थैंक यू।